સુરતના અલથાણ વોર્ડ નંબર ત્રીસના ભાજપના મહિલા નેતા દીપિકા પટેલના મોતનો મામલે હવે પોસ્ટમોર્ટમ રિપોર્ટ સામે આવ્યો છે પીએમ રિપોર્ટમાં દીપિકાએ ઘડે ફાંસો ખાઈને આપઘાત કર્યાનો ખુલાસો થયો છે ત્યારે સમગ્ર મામલે દીપિકાના સંબંધીઓએ હત્યા થઈ હોવાનો આક્ષેપ કર્યો હતો જે બાદ પોલીસ સતત તપાસ કરી રહી છે ત્યારે દીપિકાએ આપઘાત કેમ કર્યો તેનું રહસ્ય હજુ અંક બંધ છે એકલ સુરત સિટીમાં અલથાણ પ્રિસિસનું વિસ્તારમાં ભીમરાડ ગામે दीपिकाबेन पटेल है उन्होंने घर पे सुसाइड किया उसके बाद में यहाँ के एक कॉरपोरेटर हैं चिराग सोलंकी वो वहाँ पे चिराग उसके घर पे था उस टाइम पे और चिराग बॉडी को लेके और साथ में परिजनों के साथ में हॉस्पिटल लेके गया जहाँ पे डॉक्टर्स ने ब्रॉड डेड बताया कि डेथ हुई है लाने से पहले डेथ हो गई है और पी में इनिशियल जो ओपिनियन है डॉक्टर का मृत्यु का कारण वो हैंगिंग है कि हैंगिंग की वजह से मृत्यु हुई है कुछ सैंपल्स उन्होंने लिए हैं जो उन्होंने फाइनल रिपोर्ट अपनी है वो सैंपल आने के बाद में देंगे और कल हमने घटना वाले स्थल पे एफ का विजिट करवाया एफ uh, ने अपना विजिट किया वहाँ पे जो फैन था और हैंगिंग के लिए जो कपड़ा यूज किया गया था वो सब कब्जे में लिए उनको फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए एफ में भेजा जाएगा uh, उनके घर की भी uh, पुलिस ने सघन तपासी की uh, तपास किया वहाँ पे तलाशी ली गई उसमें कोई सुसाइड नोट जैसा कुछ बरामद नहीं हुआ है और दीपिका का फोन है वो हम लोग अभी एफ में भेज रहे हैं कि उसमें अगर और कोई डाटा है जो कि रिकवर होना है कोई डिलीट किया हुआ डाटा वैसा ऐसा हो तो वो हम एफ में भेज रहे हैं और जो जो लोगों का और दीपिका का सी है वो अभी भेजा गया है कुछ का सी आ गया है वो हम लोग एनालाइज कर रहे हैं और आगे का इन्वेस्टिगेशन चालू है